हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम मीनाक्षी सरीन है और मैं दिल्ली से हूँ। आज हम बात करेंगे बच्चों की इम्यूनिटी के ऊपर। अक्सर देखा गया है कि जैसे ही वेदर चेंज होता है तो बच्चों के अंदर कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। तो आज हम उसके ऊपर थोड़ा सा बात करेंगे। और सबसे पहले मैं जो बात करूँगी वो ये करूँगी कि हमेशा जो है प्रिवेंशन हमेशा बेटर रहती है, बेटर दैन क्यूर है। तो आपको प्रिवेंशन के ऊपर ध्यान रखना चाहिए बच्चों की। आपको ये मतलब हम हमेशा बच्चों के लिए बहुत पॉजिटिव रहते हैं, हमेशा उनके लिए बेस्ट टू बेस्ट करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे आप मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि आप जब भी मतलब जब भी कोई बच्चों की बात होती है तो आप ये मत सोचिए कि बच्चा बीमार पड़ेगा, जब उसको कोल्ड एंड कफ होगा तो मैं इसको डॉक्टर के ले जाऊँगी और वो एलोपैथिक खाएगा और वो 2-3 डोज खाएगा और वो ठीक हो जाएगा। तो उतनी नौबत ना आने दें। तो और ये नौबत कब आ जाती है, जब बच्चे की इम्यूनिटी जो बिल्कुल डाउन हो जाती है, वो सर्वाइव ही नहीं कर पाता। तो यहाँ पे पहले घरेलू नुस्खा हैगा जो बच्चों को कोल्ड एंड कफ के अंदर फ़ायदा देगा, वो है अदरक का रस। अदरक का रस अगर आप निचोड़ के उसको पिलाएंगे तो 1 चम्मच आपको पिलाइए। और अगर बच्चा ऐसे नहीं पीता, सिर्फ अदरक का रस नहीं पी पाता, तो आप क्या कर सकते हो, उसके अंदर थोड़ा सा शहद मिला दीजिए। अगर आप शहद मिलाएंगे थोड़ा सा मीठा हो जाएगा, थोड़ा सा कड़वापन जो है कम हो जाएगा, तो वो बच्चा आराम से पी पाएगा। तो अगर आप 2 या 3 दिन अगर उसको फ्रिक्वेंटली से पिलाते हैं तो उसकी कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। और उसके साथ अगर वो लहसुन खा रहे तो बहुत अच्छी बात है, लहसुन तवे में भून लीजिए और फिर उसको खिला दीजिए। और मैंने अक्सर देखा है कि जब कोल्ड एंड कफ होता है तो बहुत से पेरेंट्स अपने बच्चों को बनाना देते हैं, सुबह फ्रूट्स खिलाते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि जो फ्रूट्स होते हैं उनकी तहसील जो ठंडी होती है। तो आप फ्रूट्स कोशिश करिए कि आप दिन में खिलाएं, अर्ली मॉर्निंग फ्रूट्स ना खिलाएं। और स्पेशली बनाना तो बिल्कुल नहीं खिलाएं, क्योंकि बनाने से जो कोल्ड एंड कफ है वो और बढ़ता है। और बनाना अवॉइड करें। जब कोल्ड एंड कफ हो तो ऐसे फ्रूट्स खिलाएं जिससे विटामिन सी हो, जैसे कि आप मौसमी खिला सकते हो, संतरा खिला सकते हो, ऑरेंज खिला सकते हो, ऐसे फ्रूट्स खिलाइए। और तीसरा, आप क्या होता है कि उसको हरी सब्जी वाले कुछ खिलाइए, जैसे कि पालक हो गया। अब पालक क्या है, हमारे यहाँ ओवर कुक होता है, सीटी पे सीटी लगती रहती है, तो उसके अंदर जो न्यूट्रिशन होता है वो तो ख़त्म ही हो गया। तो बच्चे के वो तो हम बच्चा हो चाहे हम, वो हमारे अंदर जा क्या रहा है, सिर्फ और सिर्फ टेस्ट जा रहा है उसका, और न्यूट्रिशन कुछ नहीं जा रहा है। तो न्यूट्रिशन के लिए आप बेस्ट है कि आप उसके पराठे को बना के खिलाएँ, तो वो ज़्यादा उसमें पूरा न्यूट्रिशन भी रहेगा और बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी करेगा। और सबसे इम्पॉर्टेंट विटामिन डी वैसे तो गॉड गिफ्टेड हैगा। हमारे भगवान सूरज देवता जी हमारे पे इतने मेहरबान रहते हैं कि हमेशा विटामिन डी हमें देते हैं। तो मैं ये नहीं कह रही आप 1 घंटा 2 घंटा बच्चे को लेकर धूप में बैठ जाइए, नहीं, आप कम से कम 10 मिनट तो एटलीस्ट उसको सूरज की किरणों के सामने लेके बैठे, और आप खुद ही बैठे, तो विटामिन डी आपकी जो कमी होगी वो पूरी हो जाएगी। और ये तो घरेलू नुस्खे थे जो फॉलो कर सकते हैं। अगर कुछ पेरेंट्स हैं, मतलब क्योंकि आजकल देखा गया है कि इतनी हैट्रिक लाइफ, इतना बिजी शेड्यूल हो गया है, तो और पेरेंट्स के अंदर मदर और फादर दोनों ही वर्किंग होते हैं ज़्यादातर। तो अगर वो ये सब कुछ फॉलो नहीं कर सकते तो कुछ मार्केट में फूड सप्लीमेंट्स भी अवेलेबल हैं, और मैं भी अपने बच्चों को देती हूँ। तो अगर आप चाहें तो आप भी अपने बच्चों को दे सकते हैं। और ये सबसे बड़ी बात है कि 100% ऑर्गेनिक है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है इनका। और सबसे बड़ी बात है कि शुरू मतलब हो सकता है शुरू में आपके बच्चे को आदत ना पड़े, क्योंकि उसको लगेगा कि कैसा है, टेस्ट बिल्कुल टॉफ़ी के फॉर्म में होता है, च्यूबल फॉर्म में आते हैं वो, और बच्चा ईज़िली खा सकता है। इसके अंदर जो ऑप्शंस होंगे वो आपको मल्टीविटामिन की ऑप्शंस मिल जाएगी, विटामिन सी की मिल जाएगी, आयरन की मिल जाएगी, और कैल्शियम की आपको ऑप्शंस मिल जाएंगी। तो आपको लगता है कि मेरा बच्चा ये न्यूट्रिशन मुझे लगता है कि वो बिल्कुल नहीं खाता, तो आप उसका फूड सप्लीमेंट उसके अगेंस्ट आप उसको यूज़ कर सकते हैं, और जो कि ऑर्गेनिक है और साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई टॉक्सिन क्रिएट नहीं करता है। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि वो फूड सप्लीमेंट्स कौन से हैं जो ऑर्गेनिक हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और हमारे बच्चों के लिए 100% सेफ़ हैं, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और आज मेरी तरफ से इतना ही था, और आशा करती हूँ आपको ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। और अगर आपको लगता है कि कोई पेरेंट्स है जो ऐसी चीज़ ढूंढ रहा है बहुत इजी तरीके से अपने बच्चे के न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी को पूरा कर ले, तो आप इसको वीडियो शेयर कर सकते हैं। ओके, बाय बाय।